हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय वीडियो। तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पीसी बिल्ड के बारे में। दोस्तों पीसी बिल्ड करवाते समय आपके मन में हमेशा एक कंफ्यूजन रहता होगा कि हम लोग जो कंपोनेंट्स ले पीसी के लिए वो ऑनलाइन मार्केट से ले या ऑफलाइन मार्केट से ले। तो दोस्तों दोनों के बीच में थोड़ा बहुत डिफरेंस है, उसी के बारे में आज हम बात करने वाले हैं और कंफ्यूजन को सॉल्व करने वाले हैं। तो दोस्तों हम पहले बात कर लेते हैं ऑनलाइन मार्केट के बारे में। तो दोस्तों ऑनलाइन मार्केट में क्या रहता है कि ऑनलाइन मार्केट में जितने भी कंपोनेंट्स रहते हैं पीसी के, उसके जो प्राइसेस रहते हैं वो कई बार हाई रहते हैं, क्योंकि सेलर्स अपने हिसाब से प्राइसिंग को सेट करते हैं और उनके भी शिपिंग पोस्ट वगैरह होती है। तो दोस्तों वो लोग सेट करके अपने प्राइस के हिसाब से वो लोग सेल करते हैं ऑनलाइन मार्केट प्लेस में। और ऑफलाइन में क्या रहता है, ऑफलाइन में काफ़ी सारी दुकानें होती है, काफ़ी सारी स्टोर्स होती है, जिनमें आप जाके पूछ सकते हो सकता है आपको काफ़ी अच्छी बेहतर डील ऑफलाइन में मिल जाए। ऑफलाइन में काफ़ी हद तक देखा गया है कि कम प्राइसेस में आपको कंपोनेंट्स देखने को मिल जाते हैं। मैंने पर्सनली ऑफलाइन से कंपोनेंट्स खरीदे हैं जो कि काफ़ी कम प्राइस में मिल जाते हैं। दोस्तों सेकंड है हमारी सर्विस क्वालिटी। दोस्तों ऑनलाइन में क्या रहता है, अगर आपने ऑनलाइन कोई प्रोडक्ट खरीदा और अगर वो मान लो फॉल्टी निकल गया, ये फॉल्टी निकला नहीं, मान लो अगर आगे जाके फ्यूचर में फॉल्टी हो गया या फिर उस टाइम भी अगर फॉल्टी निकल गया, तो आपको उसको क्या है लेकर जाना पड़ेगा सर्विस सेंटर पे। और दोस्तों ऑफलाइन मार्केट में क्या रहता है कि आपका अगर कोई प्रोडक्ट फॉल्टी है, आपका अगर कोई कंपोनेंट खराब हो गया फ्यूचर में, तो दोस्तों इसमें क्या होगा कि आपको उसको बस दुकान पर लेके जाना पड़ेगा जिस दुकान से आपने उसको खरीदा है। तो दोस्तों वो ऑटोमेटिकली सर्विस सेंटर तक भेज देते हैं, आपका टाइम बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होगा यहाँ पर, और वो लोग डायरेक्ट सर्विस सेंटर पे भेज देंगे और कुछ मिनिमम से छोटे मोटे चार्जेस होते हैं वो आपसे ले लेंगे और सर्विस सेंटर पे भेज के आपका काम करवा देंगे। और कुछ मैक्सिमम आपको मिनिमम टू मैक्सिमम टाइम फ्रेम दे देंगे, जैसे कि 15 से 20 दिन दे देंगे। दोस्तों उसमें आपका प्रोडक्ट आपके घर तक डिलीवर हो जाएगा या फिर स्टोर तक डिलीवर हो जाएगा, बस आपको स्टोर पर लेने जाना पड़ेगा। और अगर दोस्तों अगर मान लो वो सर्विस सेंटर आपकी सिटी या स्टेट में नहीं है, तो वो और भी ज़्यादा सर्विस प्रोवाइड करते हैं कि वो कोरियर भी कर देते हैं, दूसरी स्टेट में वो कोरियर कर देते हैं। वो सारा उनका प्रॉब्लम रहता है। एक बार उनने अपना कंपोनेंट अगर आपको सेल कर दिया तो वो सारी उनकी जिम्मेदारी बन जाती है कि ये प्रोडक्ट जो हमारे यहाँ से सेल हुआ है वो कस्टमर को इसमें कोई दिक्कत आई है तो हमको इसको सॉल्व करके कैसे भी कस्टमर को देना है। उसके लिए आपसे थोड़ा बहुत शिपिंग वगैरह का चार्ज ले सकते हैं वो, कई बार तो वो भी नहीं लेते, क्योंकि उनकी सर्विस क्वालिटी इतनी अच्छी होती है कि वो शिपिंग कॉस्ट भी अपने कस्टमर से नहीं लेते हैं। तो दोस्तों यही थी हमारी वीडियो ऑनलाइन और ऑफलाइन मार्केट के ऊपर। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को करना है, आपको लाइक कर देना है और चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर देना। तो चलो दोस्तों एंड करते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय दोस्तों, आपका दिन शुभ।